गाइस मैं अभी स्नान करके पूजा कर रही हूँ जी, क्योंकि आज मंगलवार था। तो मंगलवार का मेरा खास पूजा होता है हनुमान जी का, तो मैं कर चुकी हूँ। और विकास का तो खांसी बिल्कुल ठीक ही नहीं हो रहा है। क्या दवाई खाया है तुम? ठीक क्यों नहीं हो रहा? फीवर नहीं ना? कपड़ा चेंज कर दे क्या? टी शर्ट कर लो, पैंट तो किए हुए हो, टी शर्ट कर लो। मैं सुजाता श्रीवास्तव। सो गाइस, अभी मैं स्कूल जाने की तैयार हूँ और मैं नानी घर से आ गई हूँ। और देखिए मैं पूरा ये देखिए मैं ड्रेस में पहन ली, तो स्कूल से आने के बाद मिलती। गुड मॉर्निंग गाइस। सो अभी सौर्या स्कूल जा चुकी है और विकास को मैं स्कूल नहीं भेजी हूँ, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा वीकनेस है। उसकी तबीयत ख़राब थी 2-3 दिन से, तो उसको बहुत ज़्यादा वीकनेस है। उसको अभी मैं स्कूल नहीं भेजी हूँ। और घर में बहुत लाइट कम आ रहा है, क्योंकि मरकरी फ्यूज़ हो गया है। तो आज पहले मैं मिस्त्री को बुलवा के मरकरी ठीक करवा लेती हूँ, क्योंकि लाइट बहुत ज़्यादा कम आ रहा है। और अभी मैं घर की साफ़ सफाई कर ली हूँ, चलती हूँ स्नान करके पूजा पाठ कर लेती हूँ। गाइस मैं अभी स्नान करके पूजा कर रही हूँ जी, क्योंकि आज मंगलवार था। तो मंगलवार का मेरा खास पूजा होता है हनुमान जी का, तो मैं कर चुकी हूँ। और विकास का तो खांसी बिल्कुल ठीक ही नहीं हो रहा है। क्या दवाई खाया है तुम? ठीक क्यों नहीं हो रहा? फीवर नहीं ना? कपड़ा चेंज कर दे क्या? टी शर्ट कर लो, पैंट तो किए हुए हो, टी शर्ट कर लो चेंज। गाना जिसमें सिखाई दे वाला संदेशे आते हैं, हमें तल पाते हैं। जो चिट्ठी आती है वो पूछी जाती है कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे। ये घर छूना छूना है। दिलवाली ने लिखा है कि हमसे पूछा है। किसी की सांसों में, किसी के धड़कन में, किसी की चोली में, किसी की सांसों में, धड़कन में, किसी की चोली में, किसी के कंगन में, किसी के गजले में, किसी के गजले में, के महकती सुबह ने, मचलती छाँवों ने, अकेली रातों ने, अधूरी बातों ने, तरसी शामों ने, अरे पूछा है तरसी बाहों ने कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे। तुम भी ये घर छूना छूना है। एक बार लगाना मैं सही बोली हूँ मैम। बाय। विकास का गाइस तबीयत ज़्यादा ही ख़राब, जब तबीयत तो ठीक हो गया, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गया है। बेटा हॉर्लिक्स बना के ला दे। बेटा पियोगे हॉर्लिक्स? पियोगे? हाँ देखो मैं क्या बन गई। बन गई नहीं? तुम चलो पढ़ाई करने। भैया का देख रही हो तबीयत इतना खराब है, इसमें परेशान है। तुम पढ़ाई खुद से कर लिया करो। मैं थोड़ा सा मोबाइल देखूंगी, फिर पढ़ाई करने बैठूंगी। अच्छा ठीक है चलो। सो गाइस जल्दी जा रही हूँ, सौर्या को पढ़ाई करवा देती हूँ, क्योंकि विकास की तो तबीयत ठीक नहीं है। वो कल स्कूल जा पाता है नहीं, देखती हूँ, क्योंकि इसको वीकनेस काफ़ी हो गई है। देखती हूँ सौर्या का पहले मैं होमवर्क कंप्लीट करवा देती हूँ। सौर्या को तो स्कूल जाना ही है, तो उसके बाद मैं खाना बनाने निकलूँगी। सुनो ना विकास, दवाई सारा खा लिया है तुम? सौर्या भी खाई है क्या? कैसा लग रहा है अभी? कैसा लग रहा है? कल स्कूल जा पाओगे कि नहीं?
चलेगा तो अच्छा ही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गया है ना। बेड झाड़ देते हैं, तुम उसी साइड सो जाओ, एसी का हवा डायरेक्ट नहीं लगेगा, है ना। ओके। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। विकास को बहुत ज़्यादा कफ हो गया है, तो उसको तो दवा उवा दी हूँ। देखती हूँ कल स्कूल जा पाता है या नहीं, क्योंकि उसको वीकनेस काफ़ी हो गया है ना शौर्या। और शौर्या तो स्कूल जाएगी ही। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। अपना सपोर्ट ही बना के रखिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। दिल तू जा तू दर्द दी